तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये भगवान परशुराम का ताल। और अब हम थोड़ी देर बाद आपको ले जाने हैं रेणुका जी झील। वो भी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा। वो भी बहुत अच्छी झील है। वो समथिंग 2.5 किलोमीटर लंबी झील है। तो मैं वो भी आपको पूरा तो नहीं दिखा पाऊंगा, जितना भी मेरे पास समय होगा तो मैं ज़रूर आपको दिखाऊंगा। प्लीज़ आप मेरे साथ बने रहिए। तो यहाँ पे आप ब्यूटी देख सकते हो, बहुत प्यारी जगह है और बिल्कुल एकांत में है। तभी तो बोलते हैं कि भगवान परशुराम जब यहाँ पे पूजा अपनी तपस्या करते थे तो यहाँ पे किया करते थे। तो ये है माँ रेणुका जी का मंदिर पर आप देख सकते हो, और ये है झील आप देख सकते हैं इधर से।